প্রেস মিট কেন ডেকেছি আপনাদের সবাইকে আমন্ত্রণ জানাচ্ছি এবং ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আমাদের আগামী 23 আগস্ট সারা ত্রিপুরা রাজ্যে টিপরা মথার পক্ষ থেকে মাননীয় রাজ্যপালের কাছে মহামান্য রাজ্যপালের কাছে আমরা একটা মেমোরেন্ডাম দিতে যাচ্ছি এবং সেই মেমোরেন্ডামের একটাই লক্ষ্য আমরা দেবশীল এবং রাজ্যপাল মহোদয়ের কাছে প্রতিটি মহকুমা শাসকের মাধ্যমে আমরা সেই স্মারকলিপি দেব। ধর্মনগর থেকে শুরু করে যেখানে আমাদের সংগঠনের লোকেরা রয়েছে তারা সকাল 11 ঘটিকায় এই স্মারকলিপি প্রদানের আন্দোলনের কর্মসূচি গ্রহণ করবে। তিনি আরো প্রেস বিতুমানি মূল লক্ষ্যঙ্কা আগামী 23 আগস্ট এডিসি দিবস উপলক্ষে চিনি রাজনৈতিক কর্মসূচি তন্নাই আর কর্মসূচি নিয়ে বিশিং দেই যেন মহকুমা শাসক ইয়াগ মহামান্য রাজ্যপাল নিধানি গ্রেটার ত্রিপুরালিনী দাবি সানি কেসে মেমোরেন্ডাম ইয়াফার নেই কারণ চিন শিব ভারতবর্ষ একটা গণতান্ত্রিক দেশ কেন্দ্রীয় সরকার নিয়ে খরকসা প্রতিনিধি অরাজনৈতিক প্রতিনিধিহীন মানব নিরপেক্ষ একজন প্রতিনিধিহীন মানব ভারত সরকারের পক্ষ থেকে বড় রাজ্যপাল এবং যিনি দাবি গ্রেটার ত্রিপুরালিনী স্টেটহুড নিয়ে দাবি এবং কেন্দ্রীয় সরকারেরও দুই মানব যার কারণে সানান মজুম ম রাজ্য কোন ওয়ানসা ত্রিপ্রাসা মুগলিসা ওয়ালাই যেন কোন কপ করে ত্রিপ্রাসার অগ্নি হাও ত্রিপ্রাসার অগ্নি শাসন মান নাই বোবাগ রানী নেতৃত্বে ত্রিপ্রামথানি কাইসানো এজেন্ডা যে গ্রেটার ত্রিপুরালিন গঠন খাইলেন এবং চন প্রথমবার মহামান্য রাজ্যপাল চন রেনাই যে গ্রেটার ত্রিপুরালিন গঠন মান খাইলেন। এইটাই আমাদের দাবি থাকবে। অনেকের প্রশ্ন থাকতে পারে এই গ্রেটার ত্রিপুরালিনকে নিয়ে ত্রিপুরায় জাতি এবং বহু জাতির মধ্যে ত্রিপ্রাসা ওয়ানসা বা অন্যান্য জাতি গোষ্ঠীর মধ্যে সাম্প্রদায়িকতার সৃষ্টি হবে কিনা আমরা বলছি এটা কোনো সাম্প্রদায়িক দাবি নয়, এটা সাংবিধানিক দাবি। সংবিধানে লেখা আছে যে প্রতিটি রাজ্যে মাতৃভাষা বলে একটা জাতিগোষ্ঠীকে নিয়ে রাজ্য গঠন হয়। ত্রিপুরাতেও এটা আমাদের রাজ্য ছিল, আমাদের রাষ্ট্র ছিল, স্বাধীন রাষ্ট্র আমরা হারিয়েছি 1949 সালে এবং আমরা রাষ্ট্র চাই না, আমরা রাজ্যই চাইব এখানে যে আমাদের হাতে যেন রাজ্য পরিচালনার ক্ষমতা ভারত সরকার দিয়ে দেয়। তার পদক্ষেপ হিসেবে আমরা ভারতবর্ষের সরকারের কাছে প্রতিনিধি হয়ে আছেন নিউট্রাল ব্যক্তি, উনি রাজ্যপাল, ওনার কাছে আমরা এই দাবি আওয়াজ আমরা তুলব এবং এই দাবি আমরা তুলে দেব না। ধন্যবাদ। এখন আমাদের পার্টির যিনি চেয়ারম্যান আমাদের মহারাজা উনি কয়েকটি কথা বলবেন। থ্যাংক ইউ मैं यहाँ में 3rd of August एक ऐसा दिन है जिस दिन हम अपने एडीसी के बारे अपना अस्तित्व के बारे बात करते हैं और हमें लगा कि प्रमोथा को लगा कि 23rd of August में हम हर सब डिवीजन में एसडीएम को जहाँ में हमारी पार्टी है वहाँ में हम लोग एक सिंगल कॉमन मेमोरेंडम देंगे विथ अ सिंगल पॉइंट एजेंडा कि हमें ग्रेटर त्रिपुरा लैंड आप दीजिए। ये मेमोरेंडम थ्रू द गवर्नर विल गो टू द प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया, इज द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और थ्रू द एसडीएम हम लोग हर एसडीएम के जहाँ में त्रिपुरा मोर्चा का पार्टी है हम लोग इकट्ठा होंगे और वहाँ में हम लोग जाकर एक सिंगल पॉइंट एजेंडा और कोई पॉइंट नहीं है, सिंगल पॉइंट एजेंडा
दैट आर डिमांड और ग्रेटर पीपल एंड बी मेट, ये हम लोग ऑफिशियली करेंगे। उसके बाद सितंबर में हम लोग खुद ऑल दी एमडीसीज, ऑल द लीडर्स अगरतला में जाकर राज्यपाल से समय मांगेंगे और उनको वही मेमोरेंडम जो हमारे वॉरियर्स ने एसडीएम ऑफिस में दिया है, वही मेमोरेंडम हम लोग भी साइन करके राज्यपाल को देंगे। टाइम आ चुका है कि हम लोग इधर उधर का बात नहीं करें, अपना फोकस में रहे और हमारा जो सिंगल पॉइंट एजेंडा है डिमांड ऑफ ग्रेटर तीव्रता, उससे हम लोग हटेंगे। ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल डिमांड है, ये एंटी नेशनल डिमांड नहीं है। ये हमारा डिमांड इज फॉर ऑल द पीपल हु आर लिविंग इनसाइड द एडीसी एरिया एंड सम पीपल हु आर लिविंग आउटसाइड द एडीसी एरिया व्हिच हैव बीन केप्ट आउट। वी डू नॉट वॉन्ट एनी कम्युनल डिसहार्मनी, वी डू नॉट वॉन्ट एनी कम्युनल और रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट, वी वॉन्ट डेवलपमेंट, वी वॉन्ट पोलिटिकल फाइट राइट्स एंड वी वॉन्ट इक्वल राइट्स फॉर आर पीपल विच इज नॉट हैपन इन द लास्ट 70 years फॉर वेरियस रीजन्स एंड द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज रिस्पॉन्सिबल फॉर मेकिंग अ मेस आउट ऑफ त्रिपुरा, बी इट हुएवर वॉज इन सेंटर, वेदर इट वॉज द कांग्रेस, वेदर इट वॉज द कम्युनिस्ट, वेदर इट वॉज द BJP, एंड टूडे वी आर आस्किंग द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड नॉट एनी पोलिटिकल पार्टी कि ये 70 साल का जो मेस आपने क्रिएट किया है, अब हमारे लोगों को एक फुल कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन दिया जाए। 23rd of August, आई एम अपीलिंग टू ऑल माई तिपरा मोथा वॉरियर्स, गुरुई बदल, TWF, TEF, जो भी हमारे डिमांड को सपोर्ट करता है, आप इकट्ठा होइए, SDM के ऑफिस में शांति से जाइए और वहाँ में एक कॉमन मेमोरेंडम, एक ही सिंगल पॉइंट कॉमन मेमोरेंडम दीजिए और बोलिए कि हमें इंसाफ चाहिए, हमें न्याय चाहिए, हमें कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार चाहिए। ये हमने इसके लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस रखा है, दिस इज फॉर जनरल इन्फॉर्मेशन एंड अगर आपका कोई सवाल है, वी आर मोर देन हैप्पी टू आंसर। बेलाई नो हम भाई मिला था वो पालन करेगा, मिला था 1993 वो पालन करेगा, वो इसी के लिए हमने 23rd of August हमने दिन चूज किया है। ADC जब हमें मिला था तो एक समय सब लोग ने बोला था, बहुत लीडर ने बोला था, मैं नाम भी लेके बोल सकता हूँ लेकिन वो क्योंकि जिंदा नहीं है मैं उनको नाम नहीं लेना चाहता हूँ, लेकिन कई बड़े बड़े लीडर थे जिसने अगरतला में बोला था रक्त देवो ADC देवो ना, लेकिन हमको ADC मिला। आज बहुत लीडर है जो बोलता है टिपरा लैंड होबे ना, मैं इसी के लिए जो लोग ने हमें कहा था कि हमें ADC नहीं मिलेगा पर हमें आज ADC मिला है, आज वो लोग जो कह रहे हैं कि हमें टिपरा लैंड नहीं मिलेगा, ग्रेटर टिपरा नहीं मिलेगा, हम उसी दिन हम जाकर ग्रेटर टिपरा लैंड का सिंगल कॉमन मेमोरेंडम अक्रॉस द स्टेट हम जाकर देंगे, इसी के लिए हमने ADC डे चुना है। सर कितने बजे आप लोग गवर्नर के पास जाएंगे? नहीं, ये पहले SDM का है कॉमन मेमोरेंडम 11 बजे, गवर्नर के लिए हम लोग सेंट्रल जो लीडर्स हैं हमारे CM है, EMs है, TWF है, YTF है, हमारे प्रेसिडेंट BK रामखोल है, चेयरमैन साहब जगदीश देव वर्मा है, मैं हूँ, हम लोग सेप्टेम्बर में वही मेमोरेंडम जो पूरे त्रिपुरा में हमारे वॉरियर्स ने दिया है, वही मेमोरेंडम उसी लैंग्वेज में उसी भाषा में हम जाकर गवर्नर को देंगे, गवर्नर जब समय देगा हम उनको देंगे। ये एक ऑफिशियल रिप्रेजेंटेशन है कि ये हमारा डिमांड है, अब इसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को आंसर करना है कि वो इस डिमांड का क्या करते हैं, ये हम अपना काम कर रहे हैं। The 23rd of August is also incidentally the demand day of employment of a separate party. And they have also announced certain things. So separate party means IPFT? Yes. So same day that you have announced the movement. And on a similar demand, already a bit different, but statehood demand. You have earlier told that anybody who supports statehood, be it the parliamentary, be it the parliamentary, they should come together. Is there any kind of indication that there is dialogue is happening or will they be joining in the future? IPFT साल में एक बार डिमांड करता है त्रिपुरा लैंड,
हम लोग 365 दिन वी डिमांड ग्रेटर पिपरलैंड फॉर 365 डेज. दैट इज द डिफरेंस बिटवीन आईपीएफटी एंड पिपरा मोथा. आईपीएफटी हैज केप्ट क्वाइट फॉर 4.5 इयर्स. वी हैव बीन सेइंग सिंस वी हैव कम इन एग्जिस्टेंस वी हैव डिमांडेड ग्रेटर पिपरलैंड. आफ्टर वी हैव कम वी हैव सेड ग्रेटर पिपरलैंड. सो आईपीएफटी कैन डिमांड इन 4 इयर्स वंस. वी आर डिमांडिंग एवरी डे ग्रेटर पिपरलैंड. एंड 23rd को हम आईपीएफटी को देखे अपना पॉलिटिक्स नहीं करते. 23rd इम्पॉर्टेंट डे है, वो एडीसी डे. एडीसी हमारे लीडर्स ने लेकर आए थे और उस समय भी एवरीबडी हैड सेड कि हम एडीसी होने नहीं देंगे. रक्त दिवो एडीसी हो देवो ना, ये स्लोगन है. आप मीडिया है, यू कैन डू योर होमवर्क. किसने ये बोला था, वो जिंदा नहीं है, इसके लिए मैं उसके बारे में बात नहीं करना चाहता. लेकिन जो ऑपोजिशन एडीसी के लिए हुआ था, आज वही ऑपोजिशन ग्रेटर पिपरलैंड के लिए हो रहा है. लेकिन एडीसी मिला है, ये प्रमाण है. और ग्रेटर पिपरलैंड मिलेगा, ये हमारा चैलेंज है. एनी अदर क्वेश्चन? सो आई अपील टू ऑल द सपोर्टर्स कि उस दिन आप कोई भी हो, आप टिपरा मोथा से हो, आप आईपीएफटी से हो, आप पॉलिटिक्स नहीं भी करते हो, उस दिन एडीसी डे है. आप लोग इकट्ठा होइए और 11 बजे अपने एरिया में एक संघ होकर टिपरा सा बन के जाकर एसडीएम ऑफिस में अपना पावर और अपना स्ट्रेंथ दिखाइए. क्योंकि ये डिमांड एक पार्टी का नहीं है, ये डिमांड हम सबका है. पार्टी बाद में आता है, डिमांड पहले आता है. तो ये मेरा अपील है सबको जो हमसे अग्री करते हैं कि हमको 70 साल से नीचे रखा गया है. आज ये आपका समय है कि आप अपना पावर दिखाएं. थैंक यू. Have been coming here, and notification was made for making this necessary, you know, announcement. Mm. So, what is the status of the official process going on? Are you having any new information from the administration regarding this thing? And I am hopeful that the government of Tripura abides by the order of the High Court, Honorable High Court. We are ready. We've been ready for 1 year. I don't know what is the problem of the State Election Commission not holding the election. We are ready to fight the village council election, and in the village council election, let me assure all the people of the media that Pipra Motha will show how strong we are on the ground. We are not going to back down. We are going to take this village council election. Village council election is a semi-final. The final will be the assembly election, and we will win the semi-final. We will reach the final.